जल कमिला किंतु दुर्दशा बढ़िला। मालकानगिरी जिले में लगाण वर्षा फल बेहाल होइथिबा मालकानगिरी स्थिति एवं धीरे धीरे स्वाभाविक होउछि। बन्या स्थिति सिना सुधुरुछि हेले सुधुरु नाही लोकों दुर्दशा। कहार कच्चा घर संपूर्ण धोई हो जाइछि तो कहार बन्या पानी रे सबु भासी जाइछि। सरकारी स्तर में समीक्षा चली। मुख्यमंत्री मोहन माझी मालकानगिरी स्थिति जाना निजे जिला गस्त कर असुविधा सर काली बन्या पानी आसिक मो घर दुआर धोई नहीं गला रही जगह नहीं। मो गोटे हैंडिकेटर लोक काम धंदा कर बेसी मोर बड़ पुओ भी ना सान पुओ झील समस्ते सान बुढ़ी गोटे माँ अच्छी एमती असुविधा रोचे आउ जन घर घरे रही हो ना तो भांगी पड़ जाइए धोई नहीं जाइए पिंडा फिंडा धोई नहीं गला घर पड़ जाइए बसी जाइए पचकानी सब बाड़ फल पड़ जाइए। सरकार गोटे साहाଯ୍य देव बोले आम से आसपारि ना से जनकर घर केते दिन रही हम। 326 नंबर जातीय राजपथ उपर थिबा एही पटेरु ब्रिज को थरे देखंतु। एही ब्रिज उपरे 15 फुटर बन्या पानी प्रभावित होइतिला जहा फल ब्रिज उपर थिबा अतड़ा संपूर्ण भाव में बाहरी पड़ी एवं अनेक जगार लुहा रड मध्य दिशुछि। एक प्रकार कहि परिबा विपदपूर्ण यातायात करुछंती लोके। मालकानगिरी एसडीपीओ सचिन पाटिल एवं कालीमेला थानाधिकारी विपद संकुल ब्रिज निकट में पहुंची उभय पार्श्व में अटकी रही गाड़ी गुड़िक छाड़ा सहित गमनागमन को स्वाभाविक करथिले। एनएच विभाग जंत्री उपस्थित रही ब्रिज मरामती कार्य जारी रखिछंती। ब्रिज कंडीशन टिके वर्षा जो ऊपर फास्ट फ्लोर टिके डैमेज हो जाता एनएच जेई आसिक से मेंटेनेंस कर सहित आम डिस्कसन कलु टी इन्स्पेक्शन कलापर छोट छोट भेहिकल गुड़ाक आम गत राति छाड़ी देलु। बर्तमान बड़ जो भेहिकल गुड़ाक ट्रक ट्रक जोड़ा था बर्तमान से वन बाय वन आम छाड़ी देचु। आमती बर्तमान ट्राफिक सिचुएसन ना बर्तमान ट्राफिकटा स्वाभाविक हो जाइए। भारी जान जावाई किसी ये प्रोब्लेम ना आमर मेन स्लाब किसी डैमेज है जहाँ भी डैमेज है ऊपर ओरिंग कोड डैमेज है ओरिंग कोड जी बाहरी जाता अलरेडी आम रिमुव कर राति ट्राफिक कर छाड़ी देलु। एबे जो हेवी व्हीकल गोटे अच्छी सेटा एबे ट्राफिक कंट्रोल तांकर आईसी सार आसुचंदी तांकर पुलिस पर्सनल रखिकी से माने गोटे बाय वन ट्राफिक एबे छाड़िबे। एटा बाहरी जाइए सेटा एबे रिपेयर एबे जेहेतु कंटिन्यू वर्षा भी होउचे पुणी ब्रिज बुड़ी जबार चांसेस रोचे से वर्षा कंडीशन को देखिए आम वन साइड आगे करूँ अदर साइड रे गाड़ी मूवमेंट कर सेकेंड फेज रे जोटा रिपेयर होता गाड़ी जाएंगे आउटे साइड कर ब्रिज कंटिन्यू काम चली जेहेतु वर्षा जोर चली काम बंद अच्छी वर्षा पर पुणी कंटिन्यू काम स्टार्ट हो जहाँफल स्वाभाविक हो पारी गमनागमन विशेषकर पटेरु सहर संपूर्ण जलबंदी घेर रही। आकाश मार्गरू ड्रोन माध्यम कैद होता दृश्य को थे नजर पकातु किभली शह शह घर पानी भितर बुड़ी रही। 300 रु ऊर्ध्व लोके निज निज परिवार सहित पिला छुआ धरी जलबंदी घेर में फसी रही। किछि दोकानी लक्ष लक्ष टंकार सामग्री नष्ट होइतिबा बेले अनेक घरर आसबाबपत्र सबू पानी में मिसी जाइछि। आउछि बन्या परर चित्र। घर भितर खाली कादुआ आउ कादुआ लोके निज निज घरर आसबाबपत्र सजाड़बारे लगिछन्ति। बन्या पानी में धोई जाइछि अनेक रास्ता जहाँफल विभिन्न गाँव को संजोग करने कष्टकर। प्रशासन पक्षर समस्त रास्ता गुड़िक एवं सजाड़ा सहित स्थिति सुधार आने चेष्टा जारी रही। बन्या फसी रही लोकों को सुरक्षित स्थान को नेबारे अग्निशम और ओड्राफ बाहिनी प्रमुख भूमिका रही। अन्यपटे बन्या परिस्थिति समीक्षा करने राज्य सरकार स्वतंत्र दल बन्या प्रभावित अंचल समीक्षा करते। प्रमुख शासन सचिव विष्णुपद सेठी अग्निशम डीजी सुधांशु षडंगी सहित दक्षिण पश्चिमांचल डीआईजी चरण सिंह मीना यही गस्तर रही। सेभली रूपरोशन साहू मालकानगिरी जिला गस्तर आसी अंगनवाड़ी केन्द्र और किसी विद्यालय में पहुंची स्थितिर समीक्षा करछन्ती। बन्या स्थिति सुधार आसवा नहीं प्रतिक्रिया रखिछन्ती मालकानगिरी जिलापाल आशीष ईश्वर पटेल। आमर डैमेज असेसमेंट रिपोर्टा जो अच्छी सेटा आम विदिन 7 days प्रिपेयर करूँ। एबे पानी रे लेवल जो अच्छी सब ब्रिजेस रु माने सब नदी रु कमी जाइए और सब ब्रिजेस आमर एबे ओपन अच्छी NH 326 उपर तो कनेक्शन रे किसी असुविधा नहीं। बाकी गतकाली पर्यंत जो रफ फिगर आम पाखे थिला पाखापाखि 350 घर पार्शियली डैमेज और फुल्ली डैमेज एमटी रिपोर्टा आसी
अराउंड 8000 हेक्टर जो चाष जमी थिला जोटा कि सबमर्ज होता किंतु ता ऊपर केते डैमेज होइछि सेटा असेसमेंट आज आम आरंभ करूँ और तापर 7 दिन भितर रिपोर्ट आसला सेटा आम गवर्नमेंट को पठाइबू आम कंसर्न डिपार्टमेंट को कहीछु से रिपेयरिंग करने जो आमर चित्रकोंडाटा थिला और बंडाघाटी रास्ता थिला से बहुत रिपेयर हो जाइए और जहाँ भी रास्ता थी माइनर रिपेयरिंग बहुत बीडीओ मान को कहुई आरडी को कहुई इवन आरएनबी को भी कहुई एनएच डिविजन भी पोटेरू ब्रिज रे जहाँ माइनर रिपेयर काम अच्छी सेटा करुछि। जिले में बन्या स्थिति उपर जिला प्रशासन सजग रही बेले जिला पुलिस सजग रही आगामी किछि दिन भितर बन्या प्रभावित क्षतिग्रस्त को क्षयक्षतिर आकलन करने सहित सरकार पक्षर क्षतिपूरण जोगाई दिज्व जमापड़ी। देखा जाऊ आज मुख्यमंत्री गस्त पर जिले में कौन सुधार आसुछि एवं केबे क्षतिग्रस्त को सहायता मिलुछि। मालकानगिरी कृष्णपद राय रिपोर्ट द क्विभर। आम सह जोड़ी हेबा पाई आमकु लाइक फॉलो और सब्सक्राइब करंतु। अधिक अपडेट पाई विजिट करंतु आम वेबसाइट thequiver.in।